Shall we begin? Morning, students. So again, we are back with our next video lecture, and today we'll move further with the chapter. All right. In the last class, we discussed about the author's struggle inside the swimming pool, and how many times did he try to come out of the swimming pool? Two times. First time when he was thrown inside the swimming pool by that 18-year-old boy, and he again tried coming up. What all happened? I'll not again repeat it again and again. And then when he came up, I'll just say one thing, only his eyes and nose came out of the water, not his mouth. And before he could do anything, again he started going down, and this was the second time he was going down. Us moment mein bhi bahut kuch hua. His lungs ached and his head was throbbing, and he couldn't breathe, he was feeling dizzy and all those things. Jab wo niche pahunchta, again he tries to jump, and he tries to come up, but the jump makes no difference. And he feels that aaj hum, he tries to call out for help for his mother, but nothing happened. But thode der mein jab wo dusri baar upar aa raha tha, he feels ki wo bahar aane ka chance ho sakta hai, kyunki uska usko light dikhta hai, and only his eyes comes out of water, naak almost aata hai pani ke bahar. To isse pehle wo kuch kar paata, again he starts going down for the third time. And iske baad what happens, today we'll discuss this. All right, okay, so please turn to page number 27. Yes, the second paragraph of that page. Then I started down a third time. I sucked for air and got water. The yellowish light was going out. So understand, क्योंकि ये जो दूसरी बार जब वो ऊपर आता है, उसका आंख सिर्फ बाहर है, but his nose is almost out. और almost out का मतलब हम last lecture में समझाए थे that it's almost out, which means 90% भले बाहर हो, but even if 1% उसका पानी के अंदर है, the water might be going inside. तो वो जब ब्रीथ करना चाहा होगा तो एयर की जगह क्या गया होगा, एयर ऊपर से भले गया होगा, नीचे से पानी भी गया होगा, विच मीन्स दैट्स व्हाट इज रिटन. आई सक्ड फॉर एयर, ही ट्राइड टू जस्ट ब्रीथ एंड ही ट्राइड टू ओपन हिज माउथ एंड गेट सम एयर, बट ही वॉज इनसाइड द वॉटर. और उस वक्त दिमाग काम करना बंद कर देता है. तुम बस चाहोगे कि हम दम घुट रहे हैं, हमको सांस लेना है. यू ओपन योर माउथ एंड योर नोज, नोज इज ऑलरेडी ओपन, सो जस्ट ओपन योर माउथ. एंड इंस्टेड वॉट विल हैपन At this moment, क्योंकि ये पानी के अंदर है, he got water. I sucked for air and got water. Simple. The yellowish light was going out. तो जो तुम जो उसको light दिखा था ऊपर में कि हम बाहर निकल सकते हैं, वो light अब गायब हो रहा था, which means वो light अब जा रहा था. That means he was going down again. The third time वो ऊपर आया जब second time जब वो ऊपर आया, तो सिर्फ नाक ऑलमोस्ट आउट था और आंख बाहर था, मुंह तो अंदर ही रहेगा. अब ये तीसरी बार नीचे जाने लगता है. नाउ तीसरी बार जब नीचे जा रहा है, व्हाट इज हैपनिंग, लेट अस सी. देन ऑल एफर्ट सीज्ड, आई रिलैक्स्ड, इवन माय लेग्स फेल्ट लिम्प एंड अ ब्लैकनेस स्वेप्ट ओवर माय ब्रेन. आई वाइप्ड आउट फियर, इट वाइप्ड आउट टेरर, देयर वॉज नो मोर पैनिक, इट वॉज क्वाइट एंड पीसफुल. Nothing to be afraid of. This is nice to be drowsy, to go to sleep. No need to jump, too tired to jump. It's nice to be carried gently, to float along in the space. Tender arms around me, tender arms like mother's. Now I must go to sleep. So, yahan par kya bol raha hai author? That when he was going down for the third time, he realized that he is going to die. तो उसका सारा एफर्ट सीज्ड स्टॉप्ड. हम लोग उससे पहले टेरर सीज्ड में पढ़े थे, SEIZED, विच मीन्स होल्ड समथिंग, टू गेट होल्ड ऑफ समथिंग. CEASED मीन्स स्टॉप्ड. ओके, सो ऑल हिज एफर्ट स्टॉप्ड, ही रिलैक्स्ड, इवन माय लेग्स फेल लिम्प. अब उसके लेग्स में ऐसा था, जान नहीं है, लिम्प, जो लंगड़ा होके चलता है, जो लंगड़ा के चलता है, उसको लिम्पिंग बोलते हैं. ही इज लिम्पिंग, लिम्प वो लंगड़ा है. सो हिज लेग्स फेल्ट लिम्प, एज इन हिज लेग्स डिड नॉट हैव एनी लाइफ इन इट, लग रहा था. ब्लैकनेस स्वेप्ट ओवर माय ब्रेन, जो हम लोग हमेशा बोलते हैं कि आंख के सामने अंधेरा छा गया. आई वाइप्ड आउट फियर, इट वाइप्ड आउट टेरर, ठीक है, इट वाइप्ड आउट फियर. तो जो भी मेरे अंदर डर था वो खत्म हो गया, क्योंकि डर एक ऐसा होता है जब तुमको पता तुम मरने वाले हो और तुमको डर लग रहा है, एक ऐसा स्टेज आता है व्हेन दैट फियर आल्सो गोज अवे.
एंड यू फियर नथिंग, नॉट इवन फियर. तुमको डर से भी डरने लग रहा है, तुमको मौत से भी डरने लग रहा है, यू डोंट फील एनीथिंग. दैट इज द स्टेज वेयर द ऑथर इज. देयर वॉज नो मोर पैनिक, इट वॉज क्वाइट एंड पीसफुल आउट देयर. वो बस सरेंडर कर चुका था कि आज हम मर जाएंगे, सो इट्स ओके. दिस इज नाइस, इट इज ड्राउजी, वो बोल रहे हैं नींद आ रहा है हमको, हमको सो जाना चाहिए और अब कोई जंप करने का जरूरत ही नहीं है. वैसे भी हम बहुत थक गए जंप करने के लिए. ऐसा लग रहा है कि कोई हाथ रखा है मेरे करीब और हमको सुला रहा है. टेंडर आर्म्स लाइक मदर्स लिखा हुआ है, टेंडर सॉफ्ट सॉफ्ट आर्म्स लाइक मदर्स. ऐसा लग रहा है कि मेरी मम्मी के गोद में हम सोने जा रहे हैं. सो ही इज इन दैट प्रोसेस ऑफ डाइंग वेयर ही हैज गिवन अप ऑल हिज होप्स एंड ही इज जस्ट सरेंडरिंग टू द वॉटर्स. Now I must go to sleep. So here sleep symbolizes death. He's saying now I must die. I must just go to sleep और हम कभी नहीं उठे. I crossed to oblivion and the curtains of life fell. Oblivion, look here and write it down. Oblivion, the state of being unknown. एक ऐसा state, एक ऐसा जगह में तुम हो जहां तुमको कुछ अता पता नहीं है क्या हो रहा है अगल बगल. बिल्कुल अनजान, बिल्कुल अननोन होना कोई सिचुएशन के प्रति, वो होता है ओब्लिवियन. तो बोलते हैं शी इज ओब्लिवियस, उसको पता ही नहीं. फॉर एग्जाम्पल, एक लड़की बहुत दिन से एक लड़का बहुत दिन से जेल के अंदर बंद है, सडनली वो बाहर आता है. वॉट विल हैपन? ही इज ओब्लिवियस ऑफ द लॉकडाउन. ओब्लिवियस, वो अननोन है क्या हो रहा है आसपास. तो यहां पर आई क्रॉस टू ओब्लिवियन का क्या मतलब है कि वो एक ऐसा स्टेट पहुंच गया जहां पर उसको कुछ आता पता नहीं था, वो बिल्कुल अननोन हो चुका था सारा चीज से. एंड द कर्टन्स ऑफ लाइफ फेल, सिंबलाइजिंग दैट ही वॉज ऑलमोस्ट अबाउट टू डाई. कर्टन्स ऑफ लाइफ, वो जो जिंदगी का पर्दा जो चल रहा था वो अब गिर जाता है. एज इन ही इज अनेबल टू ब्रीद, वो अपना सांस छोड़ दे रहा है. एंड बिकॉज ऑफ दैट ही इज ऑलमोस्ट एंटरिंग इन दैट डाइंग स्टेट. ओके, ऑल राइट. The next I remember, I was lying on my stomach beside the pool vomiting. The chap that threw me in was saying, but I was only fooling. Someone said, the kid nearly died. Be all right now. Let's carry him to the locker room. So, yahan par kya hua? The next thing I remember. Toh yahan par author almost socha ki wo mar chuka hai. He's in that stage where he was going into that area of complete state of being unknown and he was almost dying. Where he realized, when suddenly जब next moment उसका आँख खुलता है, वो देखता है कि वो बाहर लेटा हुआ है swimming pool के, and he is vomiting, he is just throwing out water and everything else. And the chap यहाँ पर boy लिख सकते हो, chap boy, the boy which was standing, वो बस ऐसे ही किसी को बोल रहा था कि हम तो बस मजाक कर रहे थे, I was only fooling. Just imagine, उसको ऑलमोस्ट वो मार दिया है. एंड यहाँ पर वो क्या बोल रहे हैं, हम तो बस मजाक कर रहे थे. दिस इज व्हाट हैपेंस इन रियल लाइफ. हम लोग को मजाक लगता है, स्टंट्स करने जाते हैं, एंड इन दैट प्रोसेस बहुत सारा मिसएडवेंचर हो जाता है. समवन सेड द किड नियरली डाइड, तो कोई वहां पर था जो बोलता है द किड ऑलमोस्ट डाइड, वो मर जाता तुम्हारा ये हरकत की वजह से. चलो अब इसको लॉकर रूम लेके चलते हैं, सेफ जगह लेके चलते हैं. सेवरल आवर्स लेटर आई वॉक्ड होम. आई वॉज वीक एंड ट्रेम्बलिंग. ऑब्वियसली इतना खौफनाक, इतना टेरिफाइंग इंसिडेंट से ये ऑथर अभी बाहर निकला है. ही वॉज ट्रेम्बलिंग, वो कांप रहा था. ही कुडंट वॉक प्रॉपरली, ही वॉज वीक, वो थक चुका था, वो कमजोर हो गया था बोथ फिजिकली एज वेल एज मेंटली, बिकॉज वो इतना बड़ा इंसिडेंट से गुजर के आया था. आई शुक एंड क्राइड व्हेन आई ले इन माई बेड. शुक, वो शेक एज इन हिलाना. सो ही वॉज शेकिंग, ही शुक एज इन ही used to shiver, उसको वो कांपता था, उसको डर लगता था. एंड ही used to cry when he used to lay at night, जब वो लेटने जाता था, सोने जाता था, used to cry. For days a haunting fear was in my heart. Haunting, डराने वाला, कब्जा करने वाला, haunt करना, haunt सुने हो horror movies में, haunted घर है, haunt करना, डराना. So वो डराने वाला जो या फिर कब्जा करने वाला जो fear है, वो बहुत दिन तक ऑथर के हार्ट में रहा है. द स्लाइटेस्ट एक्सर्शन अपसेट मी. स्लाइटेस्ट, स्लाइट हल्का, स्लाइटेस्ट सबसे हल्का एक्सर्शन, एक्सर्शन हार्डवर्क. तो थोड़ा सा भी अगर हम हार्डवर्क करते थे, ऑथर बोल रहे हैं, हमको वो अपसेट कर देता था.
making me wobbly knees and sick to my stomach. So this is a very interesting phrase, wobbly in knees and sick in stomach. तो बहुत बार तुमको ऐसा फील हुआ होगा कि तुम खड़े हुए हो एंड तुमको पता चलता है कि तुम्हारा रिजल्ट आ गया एंड यू आर स्टैंडिंग. व्हाट हैपेंस, यू वांट टू सिट डाउन समवेयर बिकॉज इन योर नी यू फील समथिंग इज टिकलिंग और तुमको ऐसा लगता है कि तुम्हारा जान ही नहीं है, तुम्हारा पैर काम नहीं कर रहा है एंड यू नीड टू सिट डाउन, तुम लड़खड़ा के गिर जाओगे. दैट इज वॉबली एट नीज. एंड लॉस्ट स्प्रिंग में मुकेश वाले स्टोरी में हम वॉबली का मतलब बताएं, जो मेरा लेक्चर सुना है, समथिंग विच इज शेकी, ठीक है, लाइक अ जेल जेली, समथिंग विच इज शेकी. सो यहाँ पर ऐसा लगता है तुम्हारा पैर कांपने लगता है एंड यू आर अबाउट टू फॉल. सो सिमिलर वॉबली इन नीज. तो यहाँ पर कुछ भी वो थोड़ा सा काम करता है उसको ऐसा फील होता है उसके वो खड़ा नहीं हो पा रहा है, लड़खड़ा जा रहा है एंड ही सिक टू माई स्टमक, इतना ज्यादा तबियत खराब कर देता था. ही यूज टू फील वेरी अपसेट, ही यूज टू फील वेरी बैड एज इफ स्टमक हैज गॉन बैड एंड उसको अच्छा नहीं लगता था थोड़ा सा भी काम अगर वो कर लेता था. Why? Because जो उसके साथ ये मिस एडवेंचर हुआ था स्विमिंग पूल वाला, वो कहीं ना कहीं उसके हार्ट में एक जगह बना लिया था, माइंड में एक जगह बना लिया था. ऑल राइट, ओके. आई नेवर वेंट बैक टू द पूल, आई फियर्ड वॉटर, आई अवॉइडेड इट वेन एवर आई कुड. तो क्या बोल रहा है कि हम कभी जिंदगी में पूल नहीं गए और हम डरते थे पानी से. आई फियर्ड वॉटर, आई अवॉइडेड इट वेन एवर आई कुड. तो हमको इस कदर डर लग गया था पानी से कि हम जितना हो सके वॉटर अवॉइड करते थे. ऑल राइट, अ फ्यू ईयर्स लेटर वेन आई केम टू नो द वॉटर्स ऑफ द कैस्केड्स, आई वॉन्टेड टू गो इन टू देम एंड वेन एवर आई डिड वेदर आई वॉज वेडिंग द टाइटन. सो दिस इज जस्ट डिस्क्रिप्शन कि वो जब भी पानी में कुछ खेलने जाता था या कुछ वॉटर स्पोर्ट करने जाता था तो उसके साथ क्या होता था. तो ये जो हम पूरा डिस्क्राइब करेंगे इसमें गेम्स का भी नाम है जो ये खेलता था, सब याद करने की जरूरत नहीं है, एक दो यू शुड रिमेम्बर. सो आई एम जस्ट गोइंग टू रीड इट वंस entirely in one go and then I'll explain. All right. So a few years later when I came to know the water of cascades, I went wanted to get in them and whenever I did, whether I was wading the titan or bumping river or bathing in warm lake of the gate of the goat rocks, the terror then that had seized me in the pool would come back. So bhale kuch bhi kaam karta tha, chahe wo nahata tha, chahe wo कुछ खेलता था, चाहे वो ऐसे ही सर्फिंग का कुछ भी करता था, द टेरर यूज टू कम बैक एनी हाउ. उसके अंदर से वो टेरर जा ही नहीं पा रहा था. इट वुड टेक पोजेशन ऑफ मी कम्प्लीटली, माई लेग्स वुड बिकम पैरालाइज्ड, आई सी हॉरर वुड ग्रैब माई हार्ट. तो यहाँ पर क्या बोल रहा है ऑथर कि जब भी हम ऐसा कुछ करने जाते थे, वॉटर स्पोर्ट हो या कुछ भी हो, हमको वो टेरर बिल्कुल जकड़ लेता था एंड इट यूज टू माई लेग्स यूज टू बिकम पैरालाइज अगेन द सेम थिंग एंड आई सी हॉरर वुड ग्रिप हिज हार्ट. आई सी समथिंग होता है बहुत शार्प होता है हॉरर, सो बहुत शार्प हॉरर, बहुत डीप हॉरर उसके हार्ट पे कब्जा कर लेता है. दिस हैंडीकैप क्यों बोल रहा है, बिकॉज हैंडीकैप इज अ वर्ड विच वी यूज वेन जब हम लोग एक ऐसे इंसान के लिए यूज करते हैं जो सब कुछ में सक्षम नहीं है, सब कुछ काम नहीं कर पाता है. सो ही सेइंग दिस हैंडीकैप स्टेड विथ मी फॉर इयर्स एज द इयर्स रोल बाय. In canoes on main lakes, fishing for landlocked salmon base, fishing in New Hampshire, base fishing in New Hampshire, trout fishing on the destitutes, metropolis in Oregon, fishing for salmon on the Columbia and at Bumping Lake in the Cascades, wherever I went, the haunting fear water followed me. It ruined my fishing trips, deprived me of the joy of canoeing, boating and swimming. प्लीज अंडरलाइन, यहाँ पर क्या अंडरस्टैंड, यहाँ पर क्या बोल रहा है कि ऑथर बोल रहा है स्टार्टिंग में भले हम बेद करने जाते थे या कुछ भी, तो वो फियर मेरे अंदर रहता था, हमको जगड़ता था, हमको पैरालाइज फील कराता था और हमको वो कभी छोड़ के नहीं जाता था. उसके बाद लिखा है कि ये हैंडीकैप मेरे साथ बहुत साल रहा, बहुत दिन रहा, भले हम वाटर स्पोर्ट्स करने जाते थे, फिशिंग स्विमिंग हुआ या फिर हम कुछ भी और करने जाते थे, व्हाट हैपेंस, दिस फियर यूज टू be there, ruin his fishing trips, then the last line of the paragraph, deprive me of the joy of canoeing, boating and swimming. So, ye jo experience iske saath ho raha tha, that took away, deprived matlab lack of, okay, you take away something from a person, wo to usko deprive karna.
तो ही वॉज डिप्राइव्ड ऑफ, ही वॉज टेकन अवे, ही वॉज यस ही वॉज ऑल हिज जॉय, ऑल हिज जॉय ऑफ कैनोइंग, बोटिंग, स्विमिंग, कोई भी वॉटर स्पोर्ट हो, वो सब चला गया था. क्यों? क्योंकि ये फियर वॉज नॉट रेडी टू लीव हिम एंड गो. तो ये फियर उसके हाथ में जकड़ चुका था. स्विमिंग पूल इंसिडेंट के बाद इफेक्ट क्या हुआ उसके लाइफ में, एंड आगे हाउ विल ही बी एबल टू ओवरकम हिज फियर ऑफ वॉटर, दैट वील डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास. ऑल राइट, सो आई होप इन द नेक्स्ट क्लास आई विल फिनिश द चैप्टर इन वन और टू मोर क्लासेस, एंड देन आई विल डिस्कस हाउ टू राइट एन आंसर. ओके, सो स्टूडेंट्स प्लीज, अगेन आई एम सेइंग, you can send me your assignments through the mail id which I have given in the description box. Ask your friends to visit the channel and learn from it, because English is something which you can just learn and understand. You just need to do your assignment, that's it. Eventually you will learn how to write English properly. All right, so please keep studying, keep learning, and keep attending the lectures. All right, thank you.